क्या होगा अगर लोग आपको बहुत परेशान करते हैं? तो एक सुबह आप सो के उठो पर आपको कोई देखे ही ना सके। ऐसे ही हुआ इस लड़के के साथ। इस लड़के को हर कोई निकम्मा बेवकूफ समझता रहता था। एक दिन ऐसे ही यह लड़का अपने स्कूल के अंदर जाता है तो एक लड़की का फोटो लेने लगता है। तभी उसका फोन छीन लेते हैं और उसके ऊपर हंसने लगते हैं। और स्कूल की छुट्टी होने के बाद उसको धमकी दिया जाता है कि तुम अपनी जूता की डोरी को एक दूसरे में बांधकर उसे लड़की के सामने जाकर गिरना है। और लड़का ऐसा ही करता है। यह लड़का घर आकर एक ड्रेसिंग कंपटीशन के लिए एक हवेली से बहुत ही पुराना कपड़ा को पसंद करके पहनकर जाता है। तो सब कोई उसे घूरने लगते हैं और वहाँ से चला जाता है और एक मीनर के पास जाकर बोलता है मैं ऐसा क्यों। तो वह उसके अगले दिन सो के उठता है तो एक मीनर में देखता है तो वह गायब हो गया होता है।